अकेले पान का पत्ता, मैंने बोला था ना पान का पत्ता, अब सर्दियों में ये पान का पत्ता डाल दो। पान के पत्ते के साथ थोड़ी सी हल्दी, अदरक, ऐसे छोटे छोटे टुकड़े, ये मैंने पूज्य आचार्य बालकृष्ण जी से सीखा, उनकी भी थोड़ी कम प्रकृति है, तो ये थोड़ा अदरक और थोड़ी सी हल्दी, हल्दी कम डालना नहीं तो थोड़ा करके, थोड़ी हल्दी, थोड़ा सा अदरक, थोड़ी तुलसी के पत्ते डाल देना। ये तुलसी देखो, ये श्यामा तुलसी है, बड़ी अच्छी होती है, ये तुलसी के पत्ते डाल दिए। इसमें 1-2 इलायची, थोड़ी सी सौंफ, थोड़ी सी लौंग, थोड़ी काली मिर्च, ये सब डाल करके, और इस पानी को बिना छाने इस पानी को अब थर्मस में भर के रख लेना और दिन भर ये पानी पीते रहना। कफ कोल्ड खत्म, दिन भर एनर्जी रहेगी, शरीर में गर्माहट रहेगी, सर्दी जुकाम कतई नहीं हो।